जर्मन लूगर PO8 पिस्टल 20वीं सदी के सबसे प्रतिष्ठित हथियारों में से एक है। इसे ऑस्ट्रियाई जॉर्ज लूगर ने जर्मनिक सशस्त्र बलों की पिस्टल के आधुनिकीकरण और सुधार के लिए तैयार किया था। इसे पिस्तौल पैराबेलम के नाम से जाना जाने लगा। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान 2 मिलियन से अधिक इकाइयों का उत्पादन किया गया था। युद्ध की शुरुआत में जर्मन पायलटों द्वारा हवाई युद्ध में इसका इस्तेमाल किया गया था। पहले से ही द्वितीय विश्व युद्ध में लूगर को कई सुधारों के साथ एक प्रतियोगी वाल्थर P38 मिला। फिर भी लूगर बहुत लोकप्रिय था और मित्र देशों के सैनिकों के पसंदीदा स्मृति चिन्हों में से एक था। इन तोपों के लिए मित्र राष्ट्रों की इच्छा को भांपते हुए जर्मन कभी कभी वैध लूगर हासिल करने के लिए उत्सुक सैनिकों को मारने या अपंग करने के लिए इन पिस्तौल के बगल में विस्फोटक लगा देते थे।